स्वागत है आपका अपने चलो चलो मुसाफिर। मैं आपका दोस्त। आज मैं ESD एडवेंचर लेके आया हूँ एंड मैं बनाने वाला हूँ इस बाइक का प्योर साउंड। इसमें हम कोई बात नहीं कर रहे हैं, केवल आप साउंड को एंजॉय करिए। इस बाइक के देखने में कुछ इस तरीके की आपको बाइक लगेगी। 21 इंच का टायर आगे की तरफ है, रेयर में 17 इंच का है, 15.5 लीटर का टैंक, 140 की टॉप स्पीड है, TFT कंसोल दिया गया है, सीट की कुशनिंग भी काफ़ी अच्छी कर दी गई है। एंड अगर आप फ्रंट से देखेंगे तो आपको यहाँ पे डुअल पॉड आपको लाइट सेटअप मिल जाता है। वाइड यहाँ पे आपको विंडशील्ड और टॉलर मिल जाता है जो विंड ब्लास्ट रोकता है। रेयर में आते हैं तो आपको रेयर में भी डुअल लाइट सेटअप मिल जाता है, गोल इंडिकेटर आपको मिल जाते हैं। साइलेंसर भी काफ़ी अच्छा देखने में है, थोड़ा सा मॉडिफाई किया है, ब्लैक फिनिश में आता है ये साइलेंसर। तो चलिए बाइक पे बैठते हैं और इसको राइड करते हैं। तो चलिए ऑल सेट।
होपफुली आपने एंजॉय किया हो। अगर वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाएं, कमेंट लाइक शेयर जरूर करें। मिलता हूं आपको नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय, सेफ राइडिंग, ईट स्लीप राइड एंड रिपीट।